बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। ये डेल इंस्पायरन है, ऑल इन वन है। डेल इंस्पायरन, इसका मॉडल नंबर है इंस्पायरन 2320, इंस्पायरन 2320। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये इसका अडाप्टर प्लग इन किया है, ठीक है। ये इसका पावर वाला बटन है, ये पुश कर रहे हैं तो ये किसी किस्म की लाइट नहीं आ रही इसके ऊपर, बिल्कुल डेड कंडीशन है, ऑन नहीं हो रहा। तो ये चीज़ चेक करते हैं आज इंशाल्लाह इसको क्या प्रॉब्लम है। तो उसके लिए इसको मुकम्मल ओपन करना पड़ेगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं, इसको ओपन करते हैं पहले, ठीक है। ये स्क्रू लगे हुए हैं इसके नीचे साइड के ऊपर, ठीक है। तो इसको ओपन कर लिए हमने। अब ये इसका पैनल है। बिस्मिल्लाह। एक चीज़ का ये डी कवर ओपन हो गया। तो इसकी सप्लाई चेक करेंगे सबसे पहले हम। तो सप्लाई इसकी जो है ना वो चल रही है या नहीं चल रही। तो ये स्टैंड ओपन करना पड़ेगा हमें, स्टैंड ओपन कर लेंगे इसका। फिलहाल ये इसका स्टैंड उतर गया, ठीक है। अभी ये इसका बॉक्स है तो भी ओपन कर लेंगे। जी ये आगे इसकी सप्लाई, तो उसको सप्लाई को पहले चेक कर लेते हैं। ये इसकी सप्लाई है। अब इसको ज़रा वोल्टेज दे के तो इसको चेक कर लेते हैं। नहीं जी, ये मदरबोर्ड बाहर आ गया इसका, ठीक है। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये अडाप्टर जैसे ही इसका प्लग इन करते हैं तो ये बैक के ऊपर इसका कंट्रोलर लगा हुआ है और ये 3-5 वोल्ट का ना आईसी लगा हुआ है। 51-125 नंबर है इसका। ये 51-125 नंबर जो है ना वो हीट हो रहा है, गर्म हो रहा है बहुत ज़्यादा, ठीक है, ओवर हीट हो रहा है। तो ये कंट्रोलर जो है ना इसका आगे से ख़राब है, जिसकी वजह से ये गर्म हो रहा है। तो ये कंट्रोलर जो है ना वो फ़िलहाल तो नहीं मिलेगा। तो इसको जो है ना फिर मदरबोर्ड चेंज कर देते हैं, मदरबोर्ड चेंज कर देते हैं, इसको कंप्लीट पैक कर देते हैं। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।